बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी मैं हूँ असद हबीब कासमी। आज हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है फिज़िकल एग्जामिनेशन। एक्चुअली पिछली क्लास के अंदर हमने 4 मेथड्स पढ़े थे डेटा कलेक्शन के। उन 4 मेथड्स में से एक था ऑब्जर्वेशन, दूसरा था हिस्ट्री, तीसरा था लैब रिपोर्ट्स और चौथा था फिज़िकल एग्जामिनेशन। अब फिज़िकल एग्जामिनेशन को हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी इस क्लास के अंदर। ऑब्जेक्टिव कवर करेंगे वो है डेफिनेशन ऑफ फिज़िकल एग्जामिनेशन और दूसरा है टेक्निक्स ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। तो पहले थोड़ा एल्गोरिथम बनाते हैं कि ये टॉपिक कहाँ से आया। तो सबसे पहले जो हमारा मेन टॉपिक चल रहा है वो चल रहा है नर्सिंग प्रोसेस। उस नर्सिंग प्रोसेस के अंदर हम जो 5 फेजेस हैं उन फेजेस में हम हैं इस वक्त असेसमेंट में। असेसमेंट में स्टेप्स हैं असेसमेंट के: डेटा कलेक्शन, वैलिडेशन ऑफ डेटा, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा एंड डॉक्यूमेंटेशन ऑफ डेटा। तो हम इस वक्त हैं डेटा कलेक्शन के स्टेप के अंदर। और उस डेटा कलेक्शन के अंदर डेटा क्या है हम पिछली क्लास में डिटेल में कवर कर चुके हैं। डेटा कलेक्शन के 4 मेथड्स हैं: ऑब्जर्वेशन, हेल्थ हिस्ट्री, लैब रिकॉर्ड एंड फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन को आज हम समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। द सिस्टमैटिक एंड हैंड ऑन असेसमेंट ऑफ एन इंडिविजुअल्स बॉडी, दैट्स द की पॉइंट, दैट्स द क्रक्स ऑफ दैट होल डेफिनेशन। पर्सन को फिजिकली एग्जामिन करना। क्यों? टू गैदर इंफॉर्मेशन अबाउट हेल्थ स्टेटस, उसकी हेल्थ स्टेटस को लेने के लिए। ड्यूरिंग दैट, इसके दौरान अ हेल्थ केयर प्रोफेशनल एग्जामाइन वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ द बॉडी एज द ऑर्गन्स, टिश्यूज एंड वाइटल साइंस टू आइडेंटिफाई एनी पोटेंशियल एबनॉर्मलिटीज और साइंस ऑफ इलनेस। बॉडी का कोई टिश्यू, सिर्फ टिश्यू नहीं, ऑर्गन लेवल तक भी, इवन होल बॉडी भी हम उसमें एग्जामाइन करते हैं। तो एग्जामाइन दी फिजिकली इज कॉल्ड फिजिकल एग्जामिनेशन। अच्छा, तो अब उसकी टेक्निक्स हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन क्या है? ऑब्जर्विंग द पेशेंट विद नेकेड आई। इसके अंदर कोई हम टूल ना अप्लाई करें, ये हो जाएगा इंस्पेक्शन। क्या बोलना चाह रहा है? विदाउट टच, ऑब्जर्विंग विद नेकेड आई, विदाउट टच। कोई हम इंटरवीन ना करें और हम जस्ट इसको ऑब्जर्व करें। अब इंस्पेक्शन के अंदर आई एम द केयर गिवर एंड ही इज द क्लाइंट। अब मैं इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, कोई टच वच नहीं कर रहा, जस्ट हेड टू टो इंस्पेक्ट कर रहा हूँ। अब देखें मैं किस तरह कर रहा हूँ। ये हेयर से लेकर टो तक ईच एंड एवरीथिंग में इसको असेस करता जाऊंगा। जैसे नहीं स्कैन करना, मैं चेक करता जाऊंगा कि इसमें कोई क्लिपिंग हो जाए मोहम्मद बख्श के लिए। एग्जाम्पल क्या है इसके? हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगी रेडनेस और हमें क्या मिलेगा? स्वेलिंग। क्या है इंस्पेक्शन? ऑब्जर्विंग द पेशेंट विद नेकेड आई विदाउट टचिंग। क्यों? टू फाइंड द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ द बॉडी ऑर्गन्स। होल बॉडी के लिए, किसी टिश्यू को के लिए, वो हमारा जो टारगेट होगा उसी पे। जी सर, विदाउट दैट इसका हम स्टेट दे तो पता है, फंक्शन का कैसे पता चलेगा? फंक्शन का कैसे पता चलेगा विदाउट दैट? इसके लिए क्लिपिंग हो जाएगा। बड़ा इसका ज़बरदस्त सवाल है कि विदाउट टच हमें इंस्पेक्शन में एनाटॉमी का तो पता चल जाएगा, फिजियोलॉजी का कैसे पता चलेगा? तो फंक्शन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम विदाउट टच भी चेक कर सकते हैं। इसका एग्जांपल हमारे पास इस वक्त हमने क्लाइंट को लेटाया हुआ है, हम उसकी रेस्पिरेशन पैटर्न देख रहे हैं, रेस्पिरेटरी पैटर्न आप भी देख सकते हैं। आप देखें मैंने इसको टच नहीं किया, लेकिन मैं इसकी जो रिदम है, रेस्पिरेशन का जो पैटर्न है वो असेस कर रहा हूँ और काउंट कर रहा हूँ। अगर इसका रिदम और इवन इसके जो नंबर ऑफ ब्रीथ्स हैं अगर वो नॉर्मल हैं तो मीन्स रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी नॉर्मल है। अगर इस क्लाइंट की नॉर्मल जो ब्रीथ है वो 18 नहीं आ रही, समहाउ कोई वेरिएशन की वजह से इसकी 30 आ रही है, मोर देन 30 आ रही है या लेस देन नॉर्मल आ रही है, तो इसका मतलब ये है कि इसको कोई रेस्पिरेटरी डिस्टर्बेंस है। अब आइडिया हुआ कि एनाटॉमी इंस्पेक्शन में सिर्फ एनाटॉमी नहीं मिलेगी, हमें फिजियोलॉजी भी मिल जाएगी। इस तरह के बहुत सारे और भी एग्जाम्पल हैं। तो होपफुली आपको इंशाल्लाह इस सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो अब आ जाते हैं इंस्पेक्शन के बाद पल्पेशन। अब पल्पेशन क्या है? एग्जामिनिंग द पेशेंट बाय फीलिंग विद हैंड्स यूजिंग फिंगर पेड। अब फीलिंग विद हेड बंदा जो केयर गिवर है वो करेगा,
किसके थ्रू फील करेगा? फिंगर पेड के थ्रू। तो क्यों करेगा? टू नोट द साइज एंड पोजीशन ऑफ द ऑर्गन, ये यूज करेगा और पेशेंट के ऑर्गन की साइज को एंड उसकी पोजीशन को मेजर करेगा। यूज्ड टू एग्जामिन सॉफ्ट टिश्यूज एंड द ऑर्गन्स ऑफ एब्डोमिनल एंड पेल्विक कैविटी। एग्जाम्पल है ब्रेस्ट कैंसर हो गया, और भी एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। कोई सिस्ट हो गई, कहाँ पे अगर कहीं पे स्वेलिंग है। आपके सामने मैं अभी पल्पेशन का डेमो करके दिखाऊंगा। तो पल्पेशन की डेफिनेशन क्या है? फीलिंग विद हैंड्स। कौन फील करेगा? केयर गिवर, एग्जामिनर। यूजिंग फिंगर पैड्स, ये हो गए फिंगर पैड्स। टू नोट द साइज एंड पोजीशन ऑफ द ऑर्गन। सिर्फ साइज एंड पोजीशन नहीं, बहुत सारी और भी चीजें मिलती हैं। तो देखिए ये हो गया फिंगर पैड्स, और ये हो गया वो एरिया जहाँ पे किडनी लोकेटेड है, लेफ्ट किडनी लोकेटेड है। तो मैं इसको हल्का सा पुश दूंगा। दिस इज पल्पेशन। दिस इज व्हाट? पल्पेशन। देखें ये हो रही है पल्पेशन, और फील किया, सेंस किया कि पेशेंट को पेन तो नहीं हो रहा। अच्छा, सिर्फ इसमें नहीं, अगर किसी पेशेंट को या स्किन के ऊपर कोई लंप है, कोई सिस्ट है, उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं लंप और सिस्ट के, यानी वो हार्ड है, लंप है, अगर कोई लंप बोलते हैं उर्दू में, तो लंप दाना, उस दाने के हम कैरेक्टरिस्टिक्स चेक करेंगे। तो देखेंगे कि वो दाना हार्ड है, सॉफ्ट है, तो वो कैसे चेक करेंगे? इस तरह से, तो ही हमें आइडिया होगा ना। ये चीज़ हमें इंस्पेक्शन में नहीं मिलेगी, इसके लिए हमें पल्पेशन अप्लाई करना पड़ेगा। अगेन मेथड क्या है? फिंगर पेड्स को यूज़ करना। दीज आर दी फिंगर पेड्स, या इसको आप बोल दें फिंगर पेड है। इसको हम इस तरह यूज़ करेंगे तो हमें आइडिया होगा कि इस ऑर्गन की, अच्छा यहीं पे बहुत सारे ऑर्गन्स और भी हैं। मिसाल के तौर पे लिवर का एनलार्जमेंट हो गया, हम पुश देंगे। अच्छा, गाल स्टोन हो जाती है, तो इसको हम पुश देंगे और पेशेंट क्राई करेगा कि मुझे दर्द हो रहा है। एग्जैक्टली अपेंडिसाइटिस है, उसमें भी हम फिंगर पेड यूज़ करके असेस करते हैं। इसको रीबाउंड टेंडरनेस भी बोला जाता है, तो वो भी पल्पेशन के थ्रू होती है। और इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें एग्जामिन हो सकती हैं। तो होपफुली आपको इंशाल्लाह समझ आया होगा। तो जी, परकशन। परकशन क्या है? एग्जामिनेशन ऑफ द पेशेंट विद प्लेसिंग द फिंगर ऑफ वन हैंड। और ध्यान दें, फिंगर ऑफ वन हैंड कहाँ पर प्लेस करनी है? पेशेंट के बॉडी पे। वन फिंगर ऑफ वन हैंड, एक हैंड की फिंगर हमने यहाँ प्लेस कर दी। फर्मली, इसको हमने फर्मली प्लेस किया। ये दिस इज नॉट फर्मली। अगर इसको ढीला ढाला करेंगे तो ये नॉन फर्म नहीं हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। अगेंस्ट द ऑर्गन, किसी ऑर्गन के ऊपर जिसकी हमें परकशन करनी है। मिसाल के तौर पे कि किसी क्लाइंट के लंग्स में फ्लूइड है, तो लंग्स की ये पोस्टीरियर साइड हो गई ना। अच्छा, स्पेसिफिक ऑर्गन एंड स्ट्राइकिंग इट, फर्मली प्लेस किया, फिर स्ट्राइक किया। किस चीज से स्ट्राइक किया? स्ट्राइक मींस मारना। स्ट्राइक करेंगे, स्ट्राइकिंग इट विद द फिंगर ऑफ अनदर हैंड। लेफ्ट को हमने प्लेस किया, अनदर हैंड मींस राइट से हमने इसको स्ट्राइक किया। मैं आपको करके भी दिखाऊंगा। ये इसकी डिफरेंट किस्म की आवाज़ें होती हैं। दिस इज दी परकशन। एक और डिटेल हमारे पास क्या है? टू डिटरमाइन दी साउंड्स ऑफ इंटरनल ऑर्गन्स। यूजुअली कहाँ पे अप्लाई होता है? चेस्ट पे और एब्डोमेन पे, पेल्विक पे। तो वहाँ पे उनके जो साउंड्स नॉर्मली प्रोड्यूस हो रहे हैं ना, वो हमें मेजर करने हैं कि नॉर्मली प्रोड्यूस हो रहे हैं, कोई एबनॉर्मलिटी तो नहीं आई। मिसाल के तौर पे अगर एब्डोमेन के अंदर फ्लूइड है, जिसको हम आसाइटिस बोलते हैं, तो उसको वेरीफाई करने के लिए हम परकशन अप्लाई करते हैं। अब आगे चलते हैं, हमारे पास है अस्कल्टेशन। अब इसकी तस्वीर पे हम देख लेते हैं। ये क्या लगा हुआ है? स्टेथोस्कोप। तो इसके अंदर ये चीज एड होती है। परकशन, पल्पेशन, इंस्पेक्शन में स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल नहीं होता। तो अस्कल्टेशन क्या है? लिसनिंग द साउंड्स बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप। आगे बात, These are naturally created in the organs। वो जो साउंड्स है ना, जो हम स्टेथोस्कोप के थ्रू हम ले रहे हैं, वो नेचुरली क्रिएटेड होते हैं, ऑर्गन्स के अंदर क्रिएट होते हैं। लंग्स अपना फिजियोलॉजी कर रहे हैं ना, तो उस फिजियोलॉजी के साथ साथ अपने कोई साउंड भी पैदा कर रहे हैं। उन्हीं साउंड्स को हम स्टेथोस्कोप अप्लाई करके हम डिटेक्ट करेंगे। अस्कल्टेशन मेड टू डिटेक्ट वेरिएशन इन द साउंड्स। अब हमें ये डिटेक्ट करना है कि इन साउंड्स में कोई वेरिएशन तो नहीं है।
और यूजुअली ये चेस्ट पे अप्लाई होता है, चेस्ट में भी ये एंटीरियर साइड पे भी यानी आगे यहाँ पे भी अप्लाई होता है और पोस्टीरियर साइड पे भी अप्लाई होता है। तो ये है पैटर्न, किस चीज़ का पैटर्न? अस्कल्टेशन का पैटर्न। अस्कल्टेशन कौन से पैटर्न को फॉलो करके अप्लाई होगी? अब थोड़ा अज्यूम कर लें, मेरे हाथ में स्टेथोस्कोप है और मेरे कान में लगा हुआ है, एयर पीस लगा हुआ है, ये चेस्ट पीस है। यहाँ पे हम रखेंगे स्टेथोस्कोप, फिर इसको ऐसे नहीं कि यहाँ रख के और यहाँ रख दिया और यहाँ रख दिया, नहीं, पहले यहाँ रखेंगे, फिर इस तरफ ले जाएंगे, फिर इस तरफ ले आएंगे, यानी ये वाला पैटर्न है इसका। अब आ जाते हैं, एक सवाल किया है कामरान ने कि सर ये तो बहुत ऊपर है, यहाँ पे तो बोन है, तो यहाँ स्टेथोस्कोप क्यों रखेंगे? जो लंग्स हैं वो बहुत ऊपर तक, ऑलमोस्ट यहाँ तक जाते हैं, और जो बोन है वो यहाँ पे है, तो इन बोन के बिहाइंड पे तो होते हैं जो लंग्स की जो अपर बॉर्डर है वो ऑलमोस्ट बोन को टच कर रही होती है, बोन को टच नहीं कर रही, बोन की लोकेशन पे आ रही होती है। तो हमें लंग्स की फिजियोलॉजी डिटेक्ट करनी है, तो पहले हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, फिर यहाँ जाएंगे, फिर यहाँ जाएंगे, फिर इस तरह से ये वाला पैटर्न अप्लाई होगा। अब आ जाते हैं पोस्टीरियर व्यू, अब इसका भी इसी तरह अप्लाई होगा, इस साइड से स्टार्ट होगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा। एक और सवाल यहाँ पे बनता है, इस लोकेशन में, इस लोकेशन में, इस लोकेशन में, इसमें इतनी जो एरिया है वो कवर करने की क्या जरूरत है? हम एक जगह पे स्टेथोस्कोप लगाएं और लंग साउंड्स ले लें, तो यहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, इतना बड़ा एरिया हम क्यों कवर कर रहे हैं? तो कुछ ऐसी डिजीज हैं जिनके अंदर ये वाला पोर्शन मुतासर होता है, कुछ ऐसी डिजीज होती है जिसमें ये वाला पोर्शन मुतासर होता है, कुछ के अंदर पूरा ये वाला जो ना एक लंग मुतासर हो जाता है। थैंक यू वेरी मच मिस्टर शाज़ेर। जो पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है ये एक तो यूनिवर्सल पॉइंट है फॉर दी रिटन टेस्ट, कमीशन में टेस्ट हो, चाहे वो आपकी इंटरनेशनल अगर आप किसी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो ये वाला यूनिवर्सल एमसीक्यू के तौर पे आता है, इसको अच्छे से समझिए। यूजुअली यूज्ड अबव कौन सा वाला? सबसे पहले होती है इंस्पेक्शन, उसके बाद होती है पल्पेशन, उसके बाद होती है परकशन और उसके बाद होती है अस्कल्टेशन। तो ये सब जब हो रहे हैं तो सडनली क्या हो गया कि ये वाला पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा। एब्डोमेन में आप ये वाला पैटर्न फॉलो करोगे, कौन सा वाला? पहले करोगे आप इंस्पेक्शन, फिर करोगे आप अस्कल्टेशन, फिर परकशन, फिर पल्पेशन। क्यों? बिकॉज पल्पेशन एंड परकशन कैन अटर द बाउल साउंड्स। अब इस पेशेंट का हमने एब्डोमेन चेक किया, तो एब्डोमेन में हमने इसको जैसे इंस्पेक्शन की और पल्पेशन वाला सेकंड मेथड जो पहले नॉर्मल चलता है एब्डोमेन के अलावा, अगर हमने वो अप्लाई कर दिया तो क्या किया? इंस्पेक्शन के बाद हमने इसको पल्पेट किया ना, पल्पेट किया, नतीजा क्या हुआ? इस पल्पेशन का असर पड़ा इंटेस्टीन पे, और इंटेस्टीन के बावल मूवमेंट्स जो है ना वो वेरी हो जाएंगे। देखिए ये जा रहा है ना प्रेशर, तो ये अल्टीमेटली जाके पड़ेगा इंटेस्टीन पे, और इंटेस्टीन का जो नॉर्मल पैटर्न होता है ना मूवमेंट का, उसमें फर्क आ जाएगा, और नतीजे में जब हम उसकी अस्कल्टेशन करेंगे तो हमें साउंड्स फिर डिफरेंट मिल जाएंगे, इसलिए कि हमने उसको छेड़छाड़ कर दी ना ये। क्योंकि क्या लिखा हुआ है पिछले वाले में, क्या हमने पढ़ा था? नॉर्मल सीक्वेंस जो अप्लाई होता है इंस्पेक्शन, पल्पेशन, परकशन, अस्कल्टेशन लास्ट में होता है एब्डोमेन के अलावा। और अगर एब्डोमेन के अलावा वाला प्रोसीजर हमने एब्डोमेन पे अप्लाई किया तो क्योंकि पल्पेशन एंड परकशन पहले हो जाएगा और वो इस तरह प्रेशर देगा इंटेस्टीन को, और इंटेस्टीन के जो मूवमेंट्स हैं वो वेरी कर जाएंगे, और नतीजे में जब हम इसको आखिर में स्टेथोस्कोप लगाएंगे ना तो हमें साउंड्स डिफरेंट मिलेंगे। फिर होगा एक्चुअली प्रेशर देने की वजह से, लेकिन हमारी अजम्पशन बनेगी कि शायद बाउल साउंड में डिफरेंस है, मींस कोई डिजीज है इंटेस्टाइन की। इस चीज़ से बचाने के लिए एब्डोमेन में कौन सा सीक्वेंस अप्लाई होगा? इंस्पेक्शन की हमने कोई हमें इंटरवीन नहीं करना, टच नहीं करना, डायरेक्ट करनी है अस्कल्टेशन। पहले हम साउंड्स ले लें, फिर हम अगर पल्पेशन एंड परकशन करेंगे तो भले इसमें फ़र्क आ जाए, लेकिन हमारे जो अस्कल्टेशन में जो साउंड्स मिल जाएंगे पहले ही, वो जो जेन्युइन साउंड्स हैं वही मिलेंगे, क्योंकि हमने उस पर पल्पेशन एंड परकशन अप्लाई नहीं की, वो हम बाद में अप्लाई करेंगे। इसलिए जो साउंड्स अभी अगर एब्डोमेन की हमारी जो एग्जामिनेशन में मिलेंगे वो नॉर्मल होंगे, उसमें कोई वेरिएशन नहीं होगी। ये था आज का हमारा जो ना फिजिकल टेक्निक्स ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन।